जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। दोस्तों CISF HCM की टाइपिंग के अंदर किस प्रकार से आपकी कैलकुलेशन होंगी, कितने एरर्स माफ होंगे, उन सारी बातों पर इस वीडियो के अंदर हम चर्चा करने वाले हैं। ये हमारे पास एक इवैल्यूएशन सीट आई है जो कि आपकी 2017 की है। हमारी ही एक स्टूडेंट ने मेरे पास भेजा है कि सर इसको यूट्यूब पर समझाइए किस प्रकार से इस स्पीड का इवैल्यूएशन किया गया है। ये 2017 की CISF HCM की जो टाइपिंग आपकी हुई थी उसका इवैल्यूएशन ही किया गया है। तो इसके बारे में हम कंप्लीट डिटेल के अंदर देखने वाले हैं। सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा, एक भी डाउट आपका यहां पर नहीं छोड़ने वाला हूं। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस इवैल्यूएशन शीट के अंदर ग्रोस वर्ड टाइप जो दिए गए हैं आपके वो है 394। ग्रोस वर्ड टाइप किस प्रकार से आपके निकलते हैं, जैसे 350 वर्ड्स पर आपके कितने स्ट्रोक्स बनते हैं, 1750 की स्ट्रोक्स बनते हैं। 5 की स्ट्रोक का एक वर्ड काउंट होता है। ठीक है, तो इन्होंने यहां पर टोटल 394 ग्रोस वर्ड टाइप किए थे। इसको अगर हम की स्ट्रोक के अंदर कन्वर्ट करें तो 394 को 5 से आप मल्टीप्लाई कर लो, कितना बन जाता है, 5 चौके 20, 9 5 45 और 2 47, 4 5 15 और 4 19। इन्होंने 1970 की स्ट्रोक्स टाइप किए थे। एक बार दोबारा देख लेते हैं मल्टीप्लिकेशन, 5 चौके 20, 2 9 5 45 और 2 47, 4 5 15 और 4 19। तो इन्होंने यहाँ पर 1970 की स्ट्रोक्स टाइप किए थे, जिनके आपके वर्ड कितने बन जाते हैं, 394। अब इन्होंने यहाँ पर मिस्टेक्स किस प्रकार से की, CISF के अंदर आपकी फुल और हाफ मिस्टेक्स काउंट होंगी। फुल और हाफ क्या होती हैं, तो ये मैंने आपके सामने SSC के अंदर जिस प्रकार से फुल एंड हाफ मिस्टेक्स आपकी काउंट होती है वो PDF डाउनलोड की है, और इसी प्रकार से फुल एंड हाफ मिस्टेक आपकी कंसीडर की जाती है। फुल मिस्टेक्स के अंदर कैसे आपका कंसीडरेशन किया जाता है, अगर आपने कोई वर्ड मिस कर दिया या एक्स्ट्रा टाइप कर दिया तो आपका फुल मिस्टेक के अंदर काउंट यहां पर होता है। अब मान लीजिए हमारे पास वर्ड था स्पेलिंग, ठीक है, आपने इसके अंदर कोई मिस्टेक कर दी, ऐसे लिख दिया, तो आपका फुल मिस्टेक यानी कि 1 फुल मिस्टेक आपके मानी जाएगी। अगर आपने कोई एक्स्ट्रा वर्ड टाइप कर दिया, जैसे आई शैल बी ग्रेटफुल हमें लिखना था, अगर आपने यहां पर शैल को 2 बार लिख दिया तो आपकी फुल मिस्टेक के अंदर काउंट होता है। अगर आपने कोई वर्ड इनकम्प्लीट टाइप किया है, आधा टाइप किया है, तो उसको भी फुल मिस्टेक के अंदर कंसीडर किया जाएगा। अब हाफ मिस्टेक्स क्या होती हैं, स्पेसिंग की आपकी हाफ मिस्टेक्स होती हैं। अगर आपने एक स्पेस की जगह 2 स्पेस प्रेस कर दिया, 2 वर्ड्स के बीच में आपने स्पेस प्रेस नहीं किया, तो आपका हाफ मिस्टेक के अंदर कंसीडर होता है। वर्ड कैपिटलाइजेशन, अगर आपने स्मॉल लेटर की जगह लार्ज लेटर लिख दिया या लार्ज लेटर की जगह स्मॉल लेटर लिख दिया, तो वो भी आपका हाफ मिस्टेक के अंदर काउंट होता है। कोई पंक्चुएशन मार्क्स आपका दिया गया था, आपने नहीं लगाया, या आपने कोई ऐड कर दिया अपनी तरफ से टाइपिंग करते वक्त, तो उसकी आधा मिस्टेक यहां पर काउंट होता है। ट्रांसपोजिशन एरर, अगर आपने वर्ड्स को आगे पीछे लिख दिया, जैसे यहां पर लिखना था आई होप, आपने लिख दिया होप आई, तो इसका आधा मिस्टेक आपका कंसीडर होता है। पैराग्राफ अगर वहां पर दे रखे हैं, जैसे टाइपिंग के टाइम पर हमें इस प्रकार से पैसेज मिलते हैं 1 2 3, अगर आपने पैसेज नहीं बनाए या खुद से अपने पैसेज बना दिए, दे नहीं रखे थे पेज के ऊपर, तो उसका भी आधा नंबर कंसीडर होता है। ठीक, आधा मिस्टेक कंसीडर होता है। तो आशा करता हूं फुल और हाफ मिस्टेक आप समझ गए होंगे। ठीक है, चलिए अब इन कैंडिडेट ने फुल मिस्टेक जो यहां पर की थी वो 3 मिस्टेक की थी। या तो इन्होंने कोई वर्ड छोड़ दिया था, या किसी वर्ड के बीच में कोई कैरेक्टर मिस कर दिया था, या कोई एक्स्ट्रा कैरेक्टर ऐड कर दिया था। तो इन्होंने इस प्रकार से 3 फुल मिस्टेक्स इन्होंने की थी। आधा मिस्टेक, हाफ एरर, हाफ मिस्टेक
जो मैंने आपको बता दिया, स्पेसिंग वगैरह की कोई प्रॉब्लम हो गई होगी, या पैराग्राफ नहीं बनाया होगा, या कोई पंचुएशन मार्क ऐड कर दिया होगा या नहीं लगाया होगा, तो इसका आपका आधा मिस्टेक यहाँ पर कंसीडर हो जाता है। अब टोटल मिस्टेक इन्होंने कितनी की है, तो टोटल मिस्टेक इन्होंने 3 और आधी मिस्टेक की, तो टोटल कितनी हो गई मिस्टेक, 3.5। अब ये जो 3.5 मिस्टेक इन्होंने की है, इनको वर्ड के अंदर कन्वर्ट किया जाएगा, ठीक है। और वर्ड के अंदर कैसे कन्वर्ट होता है, ये जो मिस्टेक आप दे रखे हैं 3.5, इनको 4 से मल्टीप्लाई किया जाएगा, ठीक है। जैसे यहां पर 4 गुना में 3.5 इन्होंने कर रखा है, तो टोटल इनकरेक्ट वर्ड टाइप्ड, यहां पर इन्होंने गलत वर्ड कितने टाइप किए, 14 वर्ड टाइप किए। अब इन्होंने यहां पर टोटल ग्रोस वर्ड कितने टाइप किए थे, 394। 394 में से जितने इन्होंने एरर यहां पर की हैं 14, वो माइनस हो जाते हैं, तो यहां पर नेट वर्ड कितने बन जाते हैं आपके 380। टाइपिंग जो रहेगी आपकी 10 मिनट की रहेगी, तो नेट वर्ड टाइप्ड को ये क्या करते हैं 10 मिनट से डिवाइड करते हैं, तो ये आपकी नेट स्पीड आती है, और इनकी यहां पर 38 WPM की स्पीड आ रखी है, ठीक है। तो ये मेरे पास डेटा आया था, जो मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है, और मैं आपको एक्सेल के अंदर इसको अच्छे से समझाऊंगा, अभी आपको कहीं पर भी नहीं जाना है, ठीक है। जो आपका डाउट है कि सर कितनी एरर्स माफ होंगे, वो भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर क्लियर कर दूंगा। तो ये जो हमारे पास पिछले साल का इवैल्यूएशन सीट आई है, वो मैंने आपको यहां पर बता दिया है, ठीक है। चलिए अब हम यहां पर आ गए एक्सेल के अंदर। तो दोस्तों, आपकी जो टाइपिंग स्पीड मांग रखी है इंग्लिश के अंदर, वो 35 WPM की मांग रखी है, यानी कि आपको ग्रोस वर्ड यहां पर टाइप करने रहेंगे कितने, 350, और स्टोक्स जो रहेंगे 1750, ठीक है। क्योंकि 5 की स्ट्रोक का एक वर्ड आपका काउंट होता है, तो 350 को 5 से गुना करेंगे तो टोटल की स्ट्रोक आपके कितने हो जाते हैं, 1750, ठीक है। अब मान लीजिए आपने एरर्स यहां पर कर दिए 7.5 कर दिए। अब इन 7.5 को वर्ड्स के अंदर कन्वर्ट किया जाएगा, और 7.5 को 4 से मल्टीप्लाई किया जाएगा, और ये टोटल आपके इनकरेक्ट वर्ड टाइप कितने हो जाएंगे, 30, ठीक है। अगर आपने 7.5 यहां पर फुल और हाफ मिस्टेक कर दी, अब क्या होगा, आपका नेट टाइप वर्ड आपके निकाले जाएंगे ग्रोस में से। ये जो आपने गलतियां यहां पर की हैं, जितने वर्ड आपने गलत टाइप किए हैं, वो आपके माइनस कर दिए जाएंगे, यानी कि 320 वर्ड आपने यहां पर नेट टाइप किए हैं। अब इस 320 को 10 से डिवाइड कर दिया जाएगा, तो आपकी नेट स्पीड यहां पर निकल कर आ जाती है, ठीक है। ऐसे ही मैंने आगे आपके लिए एग्जांपल के तौर पर ले रखा है। 2000 की स्ट्रोक आपने टाइप किए, तो टाइप्ड वर्ड कितने हो गए आपके 400। एरर मान लीजिए आपने 6.5 कर दी, अब इन 6.5 को वर्ड्स के अंदर कन्वर्ट किया जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे 4 से, ठीक है। तो टोटल इनकरेक्ट वर्ड आपके टाइप कितने हो गए, 26। अब नेट टाइप वर्ड यहां पर निकाले जाएंगे, तो ग्रोस में से इन एरर्स को माइनस करेंगे, तो 374 आपका यहां पर नेट टाइप वर्ड होगा। अब 374 को 10 से हम डिवाइड करेंगे, तो ये आपकी यहां पर टाइपिंग स्पीड निकल कर आएगी, ठीक है। तो आशा करता हूं यहां तक आप समझ गए होंगे। चलिए अब जो आप सोच कर बैठे हैं, हमारे पास भी, मुझे भी यही लग रहा था कि इतना तो होना ही चाहिए कम से कम, और हमारे भी 1-2 दोस्त हैं जो लगे हुए हैं, उन्होंने तो यही बताया था, लेकिन जो सिस्टम है वो सिस्टम पूरा यहां पर अलग है। आप अगर मान के बैठे हैं कि 35 WPM पर 5% एरर माफ है, तो ये आपकी बिल्कुल गलतफहमी होगी, ठीक है। वो कैसे, 35 WPM पर कितने वर्ड टाइप किए आपने, 350, ठीक है। अब आपने मान लीजिए 3 मिस्टेक कर दी फुल, ठीक है। फुल करो, दोनों आपकी कैलकुलेशन ही होंगी, ठीक है। अगर आपने हाफ, मान लीजिए 3 फुल कर दिया आपने और हाफ एक भी नहीं की, तो टोटल मिस्टेक्स 3। अब वर्ड के अंदर कन्वर्ट करेंगे, इसको 4 से मल्टीप्लाई करेंगे, तो टोटल कितना आ जाएगा आपका 12, ठीक है। तो यहां पर 350 माइनस 12 जब हम करेंगे, तो एक्चुअल कितने बनेंगे, आप कितने वर्ड टाइप किए, 338। अब इसको 10 से हम मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइड करेंगे, तो आपकी जो नेट स्पीड निकल कर आएगी भाई,
वो 33.8 निकल कर आएगी और आप फेल हो जाओगे। ठीक है, तो कहने का मतलब ये है यहाँ पर कि आपको 35 WPM 100% एक्यूरेसी के साथ लेकर वहां पर आनी पड़ेगी। ये फॉर्मूला CISF का है, कोई मेरे द्वारा तो बनाया हुआ नहीं है भाई। ठीक है, अगर आप वहां पर एरर करते हो तो आपको स्पीड के अंदर थोड़ा सा इंक्रीमेंट यहाँ पर करना पड़ेगा। ठीक है, मान लीजिए आप वहां पर ग्रोस वर्ड टाइप कर देते हो 400। ठीक है, अब आप मान लीजिए 10 मिस्टेक कर देते हो, तो 10 को 4 से गुना करेंगे कितना हो जाएगा 40। तो 40 वर्ड आपने इनकरेक्ट टाइप किए, तो 360 नेट टाइप किया आपने, इसको 10 से डिवाइड करेंगे तो कितनी आएगी आपकी 36 WPM और आप पास हो जाओगे। ठीक है, तो इस प्रकार से यहाँ पर कैलकुलेशन होगा। 35 WPM आपकी 100% एक्यूरेसी के साथ होगी तो ही आप पास कर पाओगे, अदरवाइज आप फेल हो जाओगे। जो CISF का ये इवेल्युएशन का प्रोसेस है वो पूरा मैंने आपको डिटेल के साथ यहाँ पर बता दिया है। 35 WPM 100% एक्यूरेसी के साथ आपको करनी पड़ेगी तो ही आप पास होगे, अन्यथा आपको फेल कर दिया जाएगा भाई। ठीक है, तो कम से कम एरर्स कीजिए, आपके पास टाइम अभी भी 10 दिन का, कोशिश कीजिए कम से कम एरर्स हो टाइपिंग करते हुए, क्योंकि जितने ज़्यादा टाइप करोगे उतने ही आप दिक्कत में यहाँ पर आने वाले हो। ठीक है, मान लीजिए आपने ग्रॉस टाइप किए वर्ड 350, एरर कर दिए फुल एंड हाफ के 20। करते हैं बच्चे ऐसे ऐसे, 20 फुल एंड हाफ के कर दिए तो कितने हो गए 80। 4 से गुना करेंगे तो 80 इनकरेक्ट वर्ड हो गए आपके, तो 350 माइनस 80 कितना होता है 240। अब इसको 10 से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगी आपकी स्पीड 27 WPM की। देख लो तो भाई एक्यूरेसी का खेल CISF के अंदर। तो पूरा दोस्तों मैं डिटेल के अंदर बता दिया है। 100% एक्यूरेसी 35 WPM पर आपको लेकर आनी पड़ेगी, नहीं तो आप फेल हो जाओगे भाई। कोशिश करो अपनी स्पीड के अंदर इंक्रीमेंट करो और एक्यूरेसी के अंदर बढ़ाने की कोशिश करो, तो सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में के अंदर दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।